हम आपको सिखलाते हैं आलू दम गोश्त बनाना। इसमें सारे खड़े मसाले पड़ते हैं। ये आधी किलो गोश्त में 2 टमाटर, लहसुन साबुत, अदरक, हरी मिर्च, इसमें सारा मसाला साबुत ही रखा जाता है। ये हमने सारे मसाले लगा लिए हैं। इसके ऊपर से कुटी हुई काली मिर्च डाली है। फिर इसके ऊपर से रिफाइंड। आलू दम गोश्त पककर ये हमारा तैयार है। और इसकी देखिए आप, ये इतनी अच्छी शाइनी आई है आलू दम गोश्त में। आप ऐसे बनाकर खाइए, इसका टेस्ट आपको बहुत ही अच्छा लगेगा।